एवरीवन दोस्तों, तो देखिए मेरे ब्रेड जब सोचिएगा रोज़ पे ये मिला है तो ये खाने के लिए तो अभी रखा हुआ है। 2 हम खा लिए, 2 रखा हुआ है और बनाते हम पीठा, लेकिन बना लेते। इस सब हम में रखे हैं चावल वगैरह सब, सुबह में तय करेंगे और करने के बाद सब हम बनाएंगे। तो देखिए इसमें है खोआ और ये तो चोखा था गाइस, और ये है चावल। इसको अच्छा से हमको पीसना पड़ेगा, उसके बाद फिर बनाएंगे। तो देख सकते हैं इस तरह। और यहाँ अभी दूध है, नारियल भी डाल के बनाएंगे, वो फ्रिज में रखे हैं। इतना सारा चीज़ सब फिनिशिंग करेंगे, करने के बाद कर लेते हैं गैस, क्योंकि सुबह में करना पड़ता है, बाबू को टिफ़िन भी देना पड़ता है। उसका कुछ बना के देंगे सुबह में। ये दाल बच गया, ये दाल भी सधाना है। देख सकते हैं सारा चीज़ें यहाँ में, देखिए अंदर में था गाइस, इतना सारा सब निकाल दिया। बने रहे हैं, अब बनाएंगे कल सुबह में हम पीठा। तो बताइएगा कमेंट में। इसको हो गया है खांसी, यहाँ हम पत्ता गरम कर रहे हैं और इसमें हम निकालेंगे रस, क्योंकि ये जिसके घर में पेड़ होगा ना गाइस, तो इससे आप कर सकते हैं। हमको पता नहीं है लेकिन बताया गया है, मतलब मेरी सासू माँ को कोई बताए हैं, तो वही हमको करना है। छोटा वाला बाबू का थोड़ा सा तबीयत खराब है, तो खांसी को दवाई दिए हैं गैस, तो दवाई भी देना ज़रूरी थे और घरेलू उपाय भी करना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये देख सकते हैं यहाँ में इस तरह से इसको थोड़ा सा नरम कर लेंगे ना। इसका पत्ता थोड़ा सा कड़ा होता है इसे, और इसको गर्म करने से ना थोड़ा सा नरम हो जाता है। नरम होने पर इसका रस निकलने लगता है। तो देखिए हम किस तरह से इसको अभी थोड़ा सा गर्म है गैस, तरीके से निकालेंगे। थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो आप लोग को हम दिखा रहे हैं कि रस किस तरह से निकला है। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये मत समझिएगा कि 1 कप निकला है, थोड़ा सा ही देख सकते हैं इस तरह से रस निकला।